व्हर्लपूल दोनों का पूरा साइड में प्रॉब्लम है दिख रहा है। ये आवाज़ सुन सकते जो वॉशिंग साइड हो साउंड दे रहा है। सामान ऐसे घुसा हुआ है तो इसका पानी को हम लोग दे नहीं करें। इसके अंदर में क्या प्रॉब्लम है उसी को देखेंगे। पानी देना हो रहा है रोको। क्या साउंड है तो मुझे जाने लगा रास्ते में बगाने पास उठा उठा दो। निकालो। इसका देख सकते हैं ये प्रॉब्लम है क्या क्या और ये जाके कॉइंस जो फंसा हुआ था, ये कॉइंस फंसने की वजह से इसमें घुस के इसको उठा दिया हुआ था। तो उसने का वजह कारण यही है। तो इसका गियर बॉक्स से पूरा साफ निकल के आ चुका है। तो इसका गियर बॉक्स चेंज करना पड़ेगा। इसका प्रॉब्लम देने का कारण ये 5 रुपये का 2 सिक्का। इसका प्रॉब्लम देखा है, साउंड दे रहा था, साउंड के किस से दे रहा था, लेकिन गियर बॉक्स का पल्सेटर निकल के आ जा रहा है। ऊपर आने का वजह से ये बंद हो जा रहा है वन साइड घूमने के बाद, रोटेट होने के बाद। तो वीडियो का मैं खत्म। वीडियो तो अच्छा लगे चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक शेयर कर दीजिएगा और फेसबुक में देख रहे हो तो फॉलो कर दीजिएगा। तो अभी कस्टमर को इसका सामान का बाद बोलना पड़ेगा गियर बॉक्स का खर्चा कितना आता है, उसी को बोलने के बाद इसमें नया गियर बॉक्स डाला जाएगा। तो ये वीडियो को करें या मैं खत्म। वीडियो तो अच्छा लगने से चैनल को लाइक सब्सक्राइब करके लाइक शेयर कर दीजिएगा। फेसबुक में देख रहे हो तो फॉलो कर दीजिएगा।